एनाकोंडा, जिसे आमतौर पर विशालकाय सांप के रूप में जाना जाता है, दक्षिण अमेरिका की नदियों और जंगलों में पाया जाता है। यह विश्व के सबसे बड़े और सबसे भारी सांपों में से एक है। एनाकोंडा के चार मुख्य प्रकार होते हैं: ग्रीन एनाकोंडा यूनेक्टिस मुराइनुस, येलो एनाकोंडा यूनेक्टिस नोटेउस, डार्क स्पॉटेड एनाकोंडा यूनेक्टिस देशावंसी और बोलिवियन एनाकोंडा यूनेक्टिस बेनियंसिस। इनमें से ग्रीन एनाकोंडा सबसे बड़ा और सबसे प्रसिद्ध है। ग्रीन एनाकोंडा को दक्षिण अमेरिका